दोस्तों आपका आज हमारे चैनल टेक केयर पे स्वागत है। आज हम बात करेंगे एलजी के माइक्रोवेव MS2043DB। सोलो माइक्रोवेव है। ये प्रेस करने से डोर खुलता है। कैविटी है इसकी जो पाउडर कोटिंग कैविटी है। सोलो होने के कारण इसमें सिर्फ आप कोई भी चीज़ गर्म कर सकते हो, कुक कर सकते हो, बॉइलिंग कर सकते हो। बर्तन जो इसमें यूज़ होंगे आपके प्लास्टिक के यूज़ होंगे, कांच के यूज़ होंगे, या आप चीनी मिट्टी वाले होते हैं जो बर्तन, वो मग जैसे मग वगैरह होता है, चाय गर्म करनी है, कॉफ़ी दूध गर्म करना है तो वो चल जाएंगे इसमें। अगर आपने कुकिंग करनी है उसके लिए अच्छी क्वालिटी के बर्तन चाहिए। अब स्टार्ट करने का तरीका ये है, इसको सीधा अगर आप स्टार्ट करना चाहते हो फुल पावर लेवल पे 30 सेकंड के हिसाब से टाइम बढ़ता जाएगा। पहली बार एक बार प्रेस करोगे स्टार्ट का बटन 30 सेकंड, दूसरी बार करोगे 1 मिनट हो जाएगा, 1.5 मिनट हो जाएगा, 2 मिनट हो जाएंगे। स्टॉप करोगे तो ये प्रोग्राम वहीं पर रुक जाएगा। प्रोग्राम रुक गया है, दोबारा से हमने चेक कर लिया गर्म हुआ है या नहीं है, दोबारा से स्टार्ट करने के लिए स्टार्ट करोगे तो वो दोबारा से स्टार्ट हो जाएगा वहीं से। 2 बार प्रेस करोगे तो प्रोग्राम क्या है, वॉश हो जाएगा। ठीक है जी। अब इसमें क्या है कि पावर लेवल भी दिया हुआ है आपने। इसमें 700 है, 560 है, 420 है, 280 है, 140 है। ये पावर लेवल है। इसमें जो सा भी पावर लेवल लगाना हो टाइम दोगे तो उसी पावर लेवल पे चलेगा। पावर लेवल बेसिकली हम तब सेट करते हैं जब हमें लगता है कि हम चीज़ कोई कुक कर रहे हैं और वो बॉईल होकर बाहर ना गिरे। अगर फुल पावर लेवल पे चलेगा तो क्या होगा, वो जब बॉईल होगी और बाहर गिरेगा तो उसको रोकने के लिए पावर लेवल कम कर देंगे तो बॉईल होकर बाहर नहीं गिरेगी। जैसे हम गैस वगैरह में धीमी आंच करके रख देते हैं, कोई चीज़ बॉईल होकर पानी वगैरह ना गिरे, उसके लिए ये काम आता है। अगर आपने फुल पावर लेवल पे चलाना है तो 10 मिनट के लिए चलाना है। ये 10 मिनट का टाइम दिया हुआ है। 10 मिनट प्रेस करोगे, 2 बार प्रेस करोगे तो 20 मिनट हो जाएगा। 1 मिनट का टाइम है, 2 बार प्रेस करोगे तो 2 मिनट बढ़ जाएंगे। 10 सेकंड का टाइम है, प्रेस करोगे। ये फुल पावर लेवल पे आप प्रोग्राम इसके टाइम के हिसाब से भी सेट कर सकते हो। अब इसमें कुछ ऑटो मेनू दिए हुए हैं। ऑटो मेनू में जैसे C1 है, C2 है। अब इसके लिए आपको कहाँ से देखना पड़ेगा, यहाँ पे एक स्लिप बनी हुई है, देखिए। जैसे C1 है, C1 में इडली आ गया, फिर आलू भाजी आ गया, वेज बिरयानी आ गया। तो जैसे हमने C3 लगाना है वेज बिरयानी, तो C3 पे IC3 पे जाना है हमने। IC3 पे गए तो वेट, ये टाइम वेट एडजस्ट दिया हुआ है। यहाँ पे प्रेस करोगे तो ये पूछेगा 100 ग्राम है, 200 ग्राम है या 300 ग्राम है। स्टार्ट करोगे तो इसमें क्या टाइम ऑटोमेटिकली ले लेगा। ये इसमें ये फीड होता है। ये वैसे ही 24 आवर्स में क्या होता है, सेम चीज़ है जी। 24 आवर्स में आपका आ जाएगा ब्रेकफास्ट, आ जाएगा स्नैक्स, आ जाएगा चाइल्ड फेवरेट आ जाएगा। इसमें आपने जो जो दिए हुए हैं वो आप बनाना होगा तो उस हिसाब से कोड है, वो कोड पे जाना है आपने। कोड पे गए, कितने ग्राम है वो, 100 ग्राम, 200 ग्राम, 300 ग्राम, जितना भी बनाना है, स्टार्ट किया, टाइम अपने आप ही ले लेगा इसमें। सेम उसी तरह से हेल्थ प्लस में भी सेम है। लेमन चिकन बनाना चाहते हो, ठीक है, ये सब काला चना वगैरह बनाना चाहते हो उसके लिए। इसमें यूटिलिटी कॉर्नर भी है। इसमें क्या होता है कि आप कीप वार्म, जैसे हमने कीप वार्म का फंक्शन क्या होता है कि हमने कोई चीज़ को गर्म करना है, उसके लिए। स्टीम क्लीन है। आप क्या करो, जब UC2 में जाना है आपने, तो इसमें क्या होगा कि आपने बर्तन में लेमन का जूस निचोड़ दिया, पानी थोड़ा सा डाल दिया और उसको स्टार्ट कर देना है। तो उसमें क्या स्टीम बन जाएगी, आप फ्रेगनेंस आएगी, निकालिए उसे, प्लग को निकालिए, सूखे कपड़े से साफ़ कीजिए तो अच्छी तरह साफ़ हो जाए। इसी तरह इसमें डीफ्रोस्ट वेज है। डीफ्रोस्ट मतलब फ्रोज़न फूड को आपने रूम टेम्परेचर पे लाना है। डीफ्रोस्ट नॉन वेज दिया हुआ है, उसमें भी अपने फ्रोज़न जो नॉन वेज है उनको आपने लगाना है। तो ये सब जिसमें है प्रोग्राम, तो उसमें क्या होगा कि आपने जाना है, गए जैसे UC1 किसका था जी, कीप वार्म। तो इसको कीप वार्म को करके स्टार्ट कर दोगे तो ये टाइम ले लेगा। वो कीप वार्म आप कर सकते हो, इसमें जो भी है वो हो जाएगा इसमें। जैसे कि आपने किसी चीज़ को गर्म करना है उसके लिए है, कीप वार्म रखेगा उसको, बर्तन जो आपने वो रखा है, देखिए, और जल्दी से कट कर देगा। क्या है, वो गर्म रहेगा, ख़राब नहीं होगी चीज़ इससे। ठीक है। और एक इसमें एनर्जी सेविंग का है। प्रेस करोगे तो जो आपकी LED है, वो डिस्प्ले है, वो बंद हो जाएगी। यही इसकी डेमो है। सोलो मॉडल है। सिर्फ इसमें आप में क्या कर सकते हो, कुकिंग कर सकते हो, बॉइलिंग कर सकते हो और रीहीटिंग कर सकते हो। मेन यही है इसमें, और कुछ तो है नहीं है। थैंक यू दोस्तों, आपको हमारी डेमो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।